अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, फिटफाट होंगे। आज की इस वीडियो में आपके लिए कुछ पीसी लेके आए हैं जो कि गेमिंग, एडिटिंग, रेंडरिंग सारे पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होंगे। ये कुछ डिफरेंट बजट्स के पीसी हैं, इनके अंदर जो स्पेक्स लगाएंगे वो भी डिफरेंट ही होंगी और प्राइजेस भी इनकी डिफरेंट होंगी, ज़ाहिर बात है। तो बहुत से कस्टमर्स होते हैं जिनका बजट 50-60 हज़ार से शुरू होता है और 1-1.5 लाख 2 लाख तक बजट हमारे पास जो बेसिक कस्टमर्स हैं उनका यही बजट होता है। मिनिमम 40,000 और मैक्सिमम 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख तक बजट होता है। तो कोशिश करेंगे कि इस बजट के अंदर डिफरेंट पीसीज आपके लिए लेके आएँ और आपको इनकी प्राइसेस वगैरह बताएं। और साथ में मैं ये गेमिंग केस इसलिए इस्तेमाल करूँगा, गेमिंग केस की प्राइसेस जो हैं वो बड़ी डाउन हुई हैं। एक टाइम था कि यही केस आपको जो है गेमिंग केस विदाउट फ़ैन 10-12 हज़ार का मिलता था और बाद में जब आप फ़ैन लगाते थे तो 14-15-16 हज़ार रुपये का आपको मिल रहा था 5-6 माह पहले। लेकिन अभी ये सीन हुआ है कि 4-4 फ़ैन साथ आ रहे हैं गेमिंग केसेस के और 9-10 हज़ार 11 हज़ार रुपये तक इनकी प्राइजेस चल रही हैं। तो कोशिश यही क्या करें कि जिसने भी कोई 100K तक पीसी लेना है तो वो गेमिंग केस ही साथ ले लिया करे ताकि शशका भी बन जाए और चीज़ बनी हुई भी अच्छी लगे। तो ये डिफरेंट हमारे पास कंप्यूटर्स हैं जिनकी मैं आपको प्राइस बताने लगा हूँ वन बाय वन। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस वाले पीसी से। इसके अंदर जो केस लगा है वो हम जो है माइक्रो ATX है, इनका फुल ATX बोर्ड नहीं है, लेकिन ये है कि आप इसके अंदर जो माइक्रो ATX के मदरबोर्ड्स हैं वो लगा सकते हैं। तो इसकी स्पेक्स की बात करते हैं। इसके अंदर हम जो प्रोसेसर इस्तेमाल कर रहे हैं वो है i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर है। मदरबोर्ड की बात करें, हम इसके अंदर H81 का मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं जो कि ASUS के अंदर है, MSI के अंदर है, गीगाबाइट के अंदर है, 2 रैम स्लॉट है, 16 GB तक रैम आप लगा सकते हैं। इसके अलावा आप इसके अंदर 8 GB तक का ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं, 4 हार्ड्स लगा सकते हैं। HDMI DVI का ऑप्शन इसके अंदर अवेलेबल होता है। USB 2.0 3.0 भी इसके अंदर अवेलेबल होती है और 8 GB तक के जो कार्ड्स हैं वो आपके आसानी से चला देता है ये जैसे कि RX 590 5560 तक कार्ड आपके चल जाते हैं। तो इसके अंदर हम जो प्रोसेसर लगाएंगे वो i5 4 है, 7000 का प्रोसेसर है और जो मदरबोर्ड है वो 6500 रुपये का मदरबोर्ड लगा रहे हैं H81। इसके अलावा SSD जो यूज़ कर रहे हैं वो 3000 रुपये की यूज़ कर रहे हैं और 500 GB हार्ड जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो 1500 रुपये की ऐड कर रहे हैं, 500 GB हार्ड। और रैम हम इसके अंदर ऐड करेंगे DDR3 की 1600 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम है, 8 GB DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज़। सैमसंग के क्रूशल के ये डिफरेंट हमारे पास XPG वगैरह की रैम्स पड़ी हैं, सेम प्राइस होती है, सेम परफॉर्मेंस होती है। तो आपको ये रैम मिल जाएगी 3000 रुपये की 8 GB की सिंगल स्टिक है। 8 GB रैम। और सप्लाई की बात करें तो इसके अंदर हम जो हमारे पास सप्लाईज आई हैं, बेसिक मैं वजह बता दूँगा आपको। जो 500 वाट सप्लाई है, 600 वाट सप्लाई है वो मार्केट में हो गई है शॉर्ट। इसकी वजह से 500 वाट सप्लाई जो 80+ ब्रॉन्ज के अंदर है या नॉर्मल सप्लाई है वो भी तकरीबन 6500-7000 रुपये की मिल रही है। तो हमने अपनी सप्लाईज इंपोर्ट की हैं। 600 वाट सप्लाई है मॉड्यूलर फर्स्ट प्लेयर की, मैं शॉर्ट उसका लगा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। मॉड्यूल्स भी उसके अंदर आपको लगा के देंगे, 80+ ब्रॉन्ज भी होगी, फर्स्ट प्लेयर की भी होगी, सील्ड भी होगी। तो वो आपको 9000 रुपये की मिल जाएगी। जस्ट 2000 रुपये का फ़र्क है 500 वाट से। 600 वाट भी 8000 रुपये की मिल रही है, लेकिन नॉर्मल के अंदर 80+ ब्रॉन्ज नहीं है, मॉड्यूलर नहीं है। तो कोशिश करें कि आप मॉड्यूलर सप्लाई ले लें 9000 रुपये की। जब प्राइस सस्ती होगी तो फिर आप 500 वाट भी ले सकते हैं। फिलहाल अभी आपको 600 वाट सप्लाई मॉड्यूलर लगा के देंगे, 600 वाट के अंदर है और वो आपको 9000 रुपये की मिल जाएगी। सप्लाई के बाद ये केस की बात करते हैं। ये फ्रंट RGB चलता है और साइड ये टेम्पर्ड होता है, ठीक है। इसके अलावा बैक पे आप इसकी फ़ैन वगैरह लगा सकते हैं, लेकिन हम कोई फ़ैन ऐड नहीं करेंगे। एज इट इज़ आपको ये 7000 रुपये की लगा के देंगे। 7000 रुपये की ये केस है। इसके अलावा बाकी हमारा ग्राफिक कार्ड रह गया है। वो ग्राफिक कार्ड हमने इसके अंदर इस्तेमाल किया है RX 588 GB सिंगल DVI कनेक्टर के साथ। MSI के अंदर है ये कार्ड, डुअल फ़ैन के अंदर है। ये कार्ड आपको वैसे तो मैं 23,000 रुपये का दूंगा, लेकिन इस बिल्ड के साथ मैं आपको मज़ीद डिस्काउंट करके 22,000 रुपये का ये कार्ड दे दूंगा। जितनी हमारी लगा लेंगे, जितना पॉसिबल है उतना डिस्काउंट करके आपको ये कार्ड दे रहे हैं। RX 588 GB MSI मैक एडिशन के अंदर है, सिंगल DVI कनेक्टर के साथ है। तो ये फुल डिस्काउंट करके पीसी तकरीबन 60,000 का बनता है, लेकिन फिर भी मैं 1000 डिस्काउंट करके आपको 59,000 का ये पीसी दे दूंगा। मार्केट प्राइस तकरीबन इसकी 62 से 63 या मैक्सिमम 65 तक भी जा सकती है। लेकिन आपको गेमिंग केस के साथ i5 4th जनरेशन H81 मदरबोर्ड, 128 SSD, 500 GB हार्ड, 8 GB रैम, 600 वाट सप्लाई मॉड्यूलर, नॉर्मल केस और 588 GB कार्ड, गेमिंग केस और 588 GB कार्ड के साथ ये पीसी 59,000 का मिल जाएगा आपको। ये 59,000 में ये पीसी मिल जाएगा। जिस भाई ने भी लेना रब्ता करके बाय कर सकता है। बेसिक ये जो हमने पीसी रेडी किया ये गेमिंग के लिए। गेमिंग के अंदर आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देगा। एडिटिंग रेंडरिंग आपने करनी है, मूवी मिक्सिंग करनी है तो वो नॉर्मल लेवल पे आपकी लाजमी करेगा, लेकिन हाई लेवल का हम जिम्मेदार नहीं है। हाई लेवल पे ये आपकी एडिटिंग रेंडरिंग नहीं कर सकता। वो उसके लिए आपको कार्ड चेंज करना पड़ेगा और प्रोसेसर थोड़ा अपग्रेड करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने गेमिंग करनी है तो ये जिस तरह का कार्ड है 580 i5 4 के साथ भी बोटल लैक नहीं करेगा और आपको परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी देगा।
इसके बाद नेक्स्ट जो पीसी है ये भी हम इंटेल के अंदर ही आपको बना के देंगे। इसके अंदर हम जो प्रोसेसर इस्तेमाल करेंगे वो होगा i5 6th जनरेशन। 11,000 रुपये का प्रोसेसर देंगे आपको। i5 6th जनरेशन जो कि तकरीबन 12, 12.5, 13, 14,000 तक भी प्राइस चल रही है, लेकिन आपको 11,000 रुपये का प्रोसेसर देंगे। 4 कोर 8 थ्रेड वाला ये प्रोसेसर है। i5 6th जनरेशन 6600 या 6500 मॉडल होगा, जो भी अवेलेबल आपको सेम प्राइस में मिल जाएगा। मदरबोर्ड की बात करें तो मदरबोर्ड काफ़ी महंगे भी पड़े हैं, जिस तरह के G170 हो गया हमारे पास, वो 18,500 का है। B365 जो 6 to 9 जनरेशन वाला वो भी 18,500 का है। लेकिन क्योंकि बजट में हमने ये पीसी रेडी करना, तो इसका जो हम मदरबोर्ड इस्तेमाल करेंगे वो होगा ASUS के अंदर H110M मदरबोर्ड। ASUS के अंदर वो आपको 12,000 रुपये का मदरबोर्ड मिल जाएगा। i5 6th जनरेशन 11,000 रुपये का H110M मदरबोर्ड। 6, 7 जनरेशन i7 तक लगा सकते हैं, वो आपको मिलेगा 12,000 रुपये का। SSD की बात करते हैं तो 3,000 रुपये की SSD इस्तेमाल करेंगे 1 to 8 GB। और हार्ड की बात करें तो उसके अंदर 1 TB की हार्ड इस्तेमाल करेंगे, वो 4500 रुपये की आपको मिल जाएगी। 1 TB हार्ड के बाद इसके अंदर जो रैम इस्तेमाल करेंगे वो यूज़ में इस्तेमाल करेंगे 16 GB की DDR4 2666 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम होगी, वो आपको मिल जाएगी 8,000 रुपये की। 8,000 रुपये की रैम। सप्लाई एज इट इज़ 600 वाट इस्तेमाल करेंगे, जिसके अंदर आप 12 GB तक के कार्ड भी चला सकते हैं। तो सप्लाई 9,000 रुपये की ऐड करेंगे। सप्लाई के लिए आपको 2-3 हज़ार एक्स्ट्रा पे भी करना पड़ जाए, आप टेंशन ना लें, सप्लाई अच्छी है। न्यू की प्राइस तकरीबन 18-19 हज़ार है। केस इसका जो है वो थोड़ी सी मैं आपको स्पेक्स भी बता देता हूँ। इसके अंदर ये देखें, वो इन्होंने ये मार्कर वगैरह भी दी हुई है, आप जब इसको चलाएँगे तो आप यहाँ लिख भी सकते हैं इसके साथ। बाकी मज़ीद स्पेक्स जब आप रब्ता करेंगे तो आपको दी जाएंगी। इस तरह वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। इसके अंदर 3.0 के ऑप्शन भी अवेलेबल हैं, 3.0 के ऑप्शन भी अवेलेबल हैं। फ्रंट फैन वगैरह इसके अंदर नहीं लगे। विदाउट फैन ये केस आपको 10,000 रुपये का मिलेगा, थोड़ा सा कॉस्टली है, लेकिन अगर आप इसके अंदर फ़ैन लगवाना चाहते हैं तो वो भी आपको 1,000 रुपये का फ़ैन मिल जाएगा। 10,000 रुपये की कैश केस मिल जाएगी आपको। और लास्ट में इसके अंदर हम जो ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं वो RX 580 का कार्ड है। 8 GB DDR5 256 बिट। इसके अंदर सारी पोर्ट्स अवेलेबल हैं। HDMI, DVI, DP 8 पिन कनेक्टर इसके अंदर रिक्वायर्ड है। डुअल फैन में एक्सीरियल के अंदर ये आपको 27,500 रुपये का मैं दे रहा हूँ सिंपल कार्ड, लेकिन 27,000 रुपये का कार्ड आपको ये मिल जाएगा। इस तरह i5 6th जनरेशन H110M मदरबोर्ड और 16 GB DDR4 रैम के साथ, और बाकी स्पेक्स 1 TB हार्ड, 1 to 8 SSD, गेमिंग केस, और इसके अलावा ग्राफिक कार्ड के साथ ये पीसी आपको 84,500 बजट बन रहा है। फिर भी आपको 500 डिस्काउंट करके 84,000 रुपये का ये पीसी मिल जाएगा, 84,000। तो प्राइस में उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगी। अगर आपको प्राइस अच्छी लगती है तो आप रब्ता करके बाई कर सकते हैं 84,000 में पीसी। मज़ीद एक आपको मैं ऑफ़र दे देता हूँ कि अगर आपको ये गेमिंग केस नहीं पसंद या आपके बजट में नहीं आ रहे तो नॉर्मल केस 3,000 रुपये का मिल रहा है। तो नॉर्मल केस जब आप इस्तेमाल करेंगे इसका 4,000 कम हो जाएगा, इसका 7,000 कम हो जाएगा, तो बजट और ज़्यादा कम हो जाएगा। तो वो आपकी मर्ज़ी है, गेमिंग केस लेना है या आपने नॉर्मल केस लेना है, मुझे कोई इशू नहीं है। इसके अलावा बात करते हैं इस वाले पीसी की। फ्रंट मैश है, ट्रिपल फ़ैन फ्रंट पे है, एक बैक पे है, बिल्टन फ़ैन ही साथ में लगे आते हैं इन केसेस के साथ। साइड टेम्पर्ड है, बड़ा खूबसूरत है। मैश का ये फ़ायदा होता है कि डस्ट वगैरह नहीं जाती है अंदर और आसानी से आप इसको साफ़ कर सकते हैं। साइड टेम्पर्ड भी है। बूस्ट का ये गेमिंग केस है, बूस्ट लाइन का ये केस है। और इसके अलावा बाकी हम इसके अंदर जो स्पेक्स इस्तेमाल करेंगे वो होंगी राइजन की। राइजन का इसके अंदर हम 3600 इस्तेमाल करेंगे। राइजन 3600 प्रोसेसर आपको मिल जाएगा 22,500 रुपये का। राइजन 5 3600 6 कोर 12 थ्रेड 22,500 का प्रोसेसर मिल जाएगा। इसके अलावा मदरबोर्ड हम इसके अंदर इस्तेमाल करेंगे A320 मदरबोर्ड, जो कि 17-18 हज़ार रुपये का चल रहा है, लेकिन हम आपको 16,000 में दे देंगे एज रोक का सॉरी वेंडर उसका होंडा का वेंडर है, और A320 का वो मदरबोर्ड है, जिसके अंदर आप M.2 भी लगा सकते हैं। रैम भी आप 32 GB 64 GB तक रैम लगा सकते हैं, 2 रैम स्लॉट वाला है। इसके अलावा 4 हार्ड्स के ऑप्शन है, HDMI DVI के ऑप्शन भी उसके अंदर अवेलेबल है, USB 3.0 2.0 के ऑप्शन भी उसके अंदर अवेलेबल है। 8 GB तक का 12 GB तक का कार्ड भी आप उसके अंदर लगा सकते हैं। माइक्रो ATX के अंदर वो मदरबोर्ड है। तो वो मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा 16,000 रुपये का। रैम हम इसके अंदर इस्तेमाल करेंगे 16 GB की रैम इस्तेमाल करेंगे। कोशिश ये कीजिए कि जो ब्रांड है उसकी तरफ जाएँ, तो कोर्सर की हम इसके अंदर रैम इस्तेमाल करेंगे। बॉक्स पैक है, 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली है, 16 GB है, सिंगल स्टिक भी है, 8 GB की 2 भी पड़ी हैं। जो आप कहेंगे वो आपको लगा देंगे। तो 16 GB रैम कोर्सर वेंजेंस प्रो वो आपको मिल जाएगी हीट सिंक वाली नॉन RGB 12,000 रुपये की रैम मिल जाएगी 1 ईयर वारंटी के साथ। 16 GB रैम के बाद SSD हम इसके अंदर 1 to 8 GB इस्तेमाल करेंगे, 1 to 8 GB SSD, और 500 GB हार्ड इस्तेमाल करेंगे। 1,500 रुपये की 3,000 रुपये की SSD यूज़ की है। पावर सप्लाई वो सेम एज इट इज़ 600 वाट की इस्तेमाल करेंगे हम इसके अंदर। 9,000 रुपये की सप्लाई है।
केस ये है फ्रंट मैश वाला, ये 12,000 रुपये का केस मिलेगा आपको। फ्रंट 3 फ़ैन, बैक 1 फ़ैन, इसके अलावा साइड टेम्पर्ड है, ये आपको 12,000 रुपये चला, लेकिन आपको ये 11,000 रुपये का केस दे देंगे। 11,000 में बिल के साथ मिल जाएगा। इसके अलावा आपको पता है कि AMD जब लेते हैं तो स्ट्रोक कूलर आपको ज़्यादा से लेना पड़ता है। नॉर्मल कूलर की जगह वो जो है आपको स्ट्रोक कूलर लगवाना पड़ता है ताकि टेम्परेचर कंट्रोलेबल रहे, आपका प्रोसेसर हीट अप ना हो ज़्यादा। तो वो प्रोसेसर के साथ जो इसका जो आता है कूलर, वो आपको मिल जाएगा 1,500 रुपये का। AMD का कूलर 1,500 रुपये का आपको दे देंगे। लास्ट ऑफ ऑल इसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल करेंगे वो है 1660 Ti, जो कि 6 GB DDR6 192 बिट का ग्राफिक कार्ड है, और बॉक्स के साथ है, कंप्लीट एसेसरीज के साथ अवेलेबल है, टेम्परेचर वाइज ओके है, सील्ड कार्ड है, ASUS टफ गेमिंग के अंदर है, और परफॉर्मेंस वाइज भी अच्छा है। इसके अंदर जो ऑप्शन हैं, एक HDMI का ऑप्शन है, ठीक है, एक DVI का ऑप्शन है, और एक DVI, एक डिस्प्ले और 2 HDMI के ऑप्शन इसके अंदर अवेलेबल है। तो ये कार्ड विदाउट बॉक्स 47-48 चल रही है, लेकिन बॉक्स के साथ आपको 49,000 का ये कार्ड दे दिया जाएगा। तो इस तरह इसका पूरा बजट जो है Ryzen 3600 के साथ और A320 मदरबोर्ड, 16 GB रैम, 600 वाट सप्लाई, केसिंग गेमिंग के अंदर है, और स्ट्रोक कूलर 128 SSD है, 500 GB हार्ड है, 1660 Ti का कार्ड है। 1,25,500 बजट बन रहा है, लेकिन आपको 1,25,000 में ये PC दे देंगे। आप काउंट भी कर सकते हैं। मैं प्राइजेस वन बाय वन बताने का मकसद ये होता है कि आप खुद भी काउंट कर लें अपने एंड पे, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो ये PC आपको मिल जाएगा 1,25,000 रुपये का टोटल। लास्ट में ये हमारे पास वाइट केसिंग के अंदर अवेलेबल है GPU। इसकी बात करते हैं, केसिंग है, इसके अंदर हम Ryzen इस्तेमाल करेंगे, Ryzen 2600। Ryzen 2600 की प्राइस भी काफ़ी अच्छी आपको दे देंगे, और साथ में जो मदरबोर्ड इस्तेमाल करेंगे वो भी आपको बता देंगे कौन सा मदरबोर्ड हम इसके अंदर इस्तेमाल कर रहे हैं। 2600 वो भी 6 कोर 12 थ्रेड वाला प्रोसेसर है, उसकी प्राइस मिल जाएगी आपको 17,000 में आपको Ryzen 5 2600 का प्रोसेसर मिल जाएगा। इसके अलावा जो मदरबोर्ड इसके अंदर इस्तेमाल करेंगे वो है B450 मदरबोर्ड है, ASUS के अंदर है, 2 रैम स्लॉट वाला मदरबोर्ड है, और इसके अंदर आप 32 GB की एक सिंगल स्टिक भी लगा सकते हैं, 64 GB तक रैम लगा सकते हैं, M.2 का ऑप्शन भी अवेलेबल है, HDMI DVI ऑप्शन भी अवेलेबल है, USB 2.0 3.0 के ऑप्शन भी अवेलेबल है, 16 GB तक का ग्राफिक कार्ड भी आप इसके अंदर लगा सकते हैं। इसकी प्राइस आपको देंगे 17,000 प्रोसेसर की प्राइस, और 20,500 रुपये आपको मदरबोर्ड की प्राइस मिल जाएगी B450 2 रैम स्लॉट वाला। इसके बाद SSD इसके अंदर हम 128 GB रखेंगे फॉर विंडोज़ पर्पज़ के लिए, या सॉफ्टवेयर जो आपने करने हैं। 128 SSD के बाद 500 GB हार्ड इस्तेमाल करेंगे 1,500 रुपये की, 16 GB रैम इसके अंदर हम यूज़ में इस्तेमाल करेंगे 8,000 रुपये की, और 500 वाट सप्लाई 600 वाट सप्लाई जो फर्स्ट प्लेयर की है वो हम इस्तेमाल करेंगे इसके अंदर 9,000 रुपये की। और केसिंग की बात करें तो ये केस थोड़ा सा महंगा है, ये 12,000 रुपये का आपको मिलेगा। वाइट कलर के अंदर है, फ्रंट मैश है, थोड़ा सा डिज़ाइन का फ़र्क है, ये भी बूस्ट की तरफ से आता है, साइड टेम्पर्ड है, इसका 4 फ़ैन लगे हुए हैं, ये 12,000 रुपये का आपको मिल जाएगा। स्टॉक कूलर हम इसके अंदर AMD का इस्तेमाल करेंगे 1,500 रुपये का, मार्केट प्राइस 2,000 रुपये है। लास्ट में इसके अंदर हम जो कार्ड इस्तेमाल करेंगे वो है RX 590 8 GB DDR5 256 बिट का ग्राफिक कार्ड, लास्ट यूनिट अवेलेबल है। वैसे इसकी प्राइस है 29,500, लेकिन बिल्ड के साथ मैं मज़ीद डिस्काउंट करके आपको 29,000 रुपये का दे दूँगा। अच्छा, कुछ कस्टमर्स होते हैं वो देख के कहते हैं कि यार आप कार्ड इतने का दे रहे हैं तो हमें सिंपल भी इतने का दें। सिंपल भी हमारा बहुत अच्छा रेट है, लेकिन जो बिल्ड के साथ रेट देंगे वो बिल्ड के साथ मिलेगा, जो आपको सेपरेट ग्राफिक कार्ड का रेट बताया वो ग्राफिक कार्ड का रेट आपको ज़्यादा से मिलेगा, ज़्यादा नहीं 500 का फ़र्क होता है। तो बिल्ड के अंदर हम मैनेज कर लेते हैं बजट, लेकिन अगर आपने सिंपल कार्ड लेना है तो ऑलरेडी आपको अच्छा रेट दिया जाता है, तो उसके अंदर काइंडली तंग ना किया करें। रेट ऑलरेडी हमारे अच्छे हैं, जिसने भी कोई चीज़ बाय करनी है तो रब्ता करके बाय कर सकता है। इसका बजट बन रहा है 1,01,500। ज़हन में रखिए 1,01,500, वो भी बिल्कुल लिटिल बिट मार्जिन के साथ आपको ही हमने ये PC दिया है, ताकि इसके अंदर हमने ज़्यादा कोई प्रॉफिट अपना नहीं रखा हुआ, बिल्कुल देने वाली बात की है, लेकिन फिर भी मज़ीद 500 डिस्काउंट करके 1,01,000 रुपये का आपको ये PC मिल जाएगा। तो ये कुछ PC थे, कंप्यूटर थे, जिनकी मैंने आपको प्राइस बताई, स्पेसिफिकेशन बताई। गेमिंग के लिहाज से अच्छा मैं ये बता दूँ कि गेमिंग के लिहाज से जो ज़्यादा अच्छे हैं वो ये पहला PC, दूसरा PC और ये लास्ट वाला PC, ये बेसिक गेमिंग के लिए बहुत अच्छे हैं। जिन्होंने PUBG वगैरह ऑनलाइन खेलनी है, इसके अलावा GTA 5 ऑनलाइन खेलना चाहते हैं, फार क्राई हो गया, वलहला, ये इस तरह की गेम्स, गॉड ऑफ वार ये खेलना चाहते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छे PC हैं, बजट फ्रेंडली ये PC हैं, और मींस के 60,000 से स्टार्ट हो 1 लाख तक ये PC जाते हैं, ये 3 PC। तो इसके ऊपर आप गेमिंग बड़े अच्छे लेवल पे कर सकते हैं।
अब एक पीसी जो हमने ये बनाया 1,25,000 का, ये आपका गेमिंग के लिए तो बहुत अच्छा है, इन सबसे ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस इस पीसी की है। लेकिन साथ ही साथ इसके अंदर आप मल्टीपल टास्किंग भी कर सकते हैं, मीन्स कि गेमिंग के अलावा एडिटिंग, रेंडरिंग, मूवी मिक्सिंग, 3D एनिमेशन वगैरह ये काम भी आप आसानी से कर सकते हैं। वो भी हाई लेवल, अल्ट्रा लेवल पे भी कर सकते हैं, मीडियम लेवल पे भी कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप किस लेवल का सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये मल्टीपल टास्किंग के लिए जिन्होंने पीसी लेना है कि गेमिंग भी करें, एडिटिंग, रेंडरिंग भी करें, मूवी मिक्सिंग भी करें और सारे काम हमारे एक ही पीसी पे चल जाए, हमें कोई मसला ना है, तो उसके लिए आपको ये पीसी लेना पड़ेगा 1660 Ti के साथ, एनवीडिया कार्ड के साथ। और अगर आपने सिर्फ गेमिंग करनी है कि गेमिंग हमारी बड़ी अच्छी हो जाए और बजट भी हमारा अच्छा हो, तो उसके लिए आपको ये फिर AMD के कार्ड के साथ जाना पड़ेगा, जिसके अंदर 580 590 कार्ड लगे हुए हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो भी पसंद आएगी और ये प्राइस भी आपको अच्छी लगेगी। साथ ही साथ मैं ये बता दूंगा, पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी अवेलेबल है, ऑल ओवर पाकिस्तान। आप पाकिस्तान के किसी भी जगह, किसी भी सिटी, किसी भी शहर, किसी भी गांव, कहीं भी आप रहते हैं तो आप रब्ता करके बाय कर सकते हैं। ऑल ओवर पाकिस्तान में डिलीवरी आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा वारंटी की बात करें तो पीसी की जो वारंटी है वो 7 डेज़ की आपको मिलेगी। 7 डेज़ के अंदर किसी किस्म का कोई मसला आता है सॉफ्टवेयर का, मीन्स के पीसी रीस्टार्ट करता है, FPS कम देता है आपको, या कोई हार्ड की हालत कम हो जाती है, रैम का ब्लू एरर आ जाता है आपको, मीन्स की चीज़ डेड नहीं होती, बर्न नहीं होती या गिर के टूट नहीं जाती, डैमेज वगैरह नहीं होती है आपसे, तो इसके अलावा जो भी वारंटी होगी वो क्लेम की जाएगी 7 डेज़ के अंदर। बाकी यहाँ फुल टेस्टिंग करके चीज़ दी जाती है, बेहतरीन तरीके से आपको रेडी करके चीज़ दी जाती है, खुद भी टेस्ट करते हैं और बाद में अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला भी नहीं आता। मज़ीद हमने कोशिश की है कि मज़ीद जो है इस पर सख्ती से अमल किया जाए कि चीज़ जो भी बनाएं उसको 1-2 दिन चेक करके आपको दिया जाए, ताकि बाद में कोई मसला आपको देखने को ना मिले। एज इट इज़ जहाँ से चीज़ जाए और आप इसको चलाएं। तो ट्रस्ट की बात होती है, जिस भाई ने भी रब्ता करना रब्ता करके भाई कर सकता है। व्हाट्सएप नंबर मेरा चल रहा है। COD का तरीकाकार ये है कि 10% जो पेमेंट है वो एडवांस होती है और बाकी की जो पेमेंट है वो कैश ऑन डिलीवरी पे होती है। COD मीन्स के अगर आपने COD करवाना है तो 10% आपको लाजमी एडवांस देना पड़ेगा और बाकी की जो पेमेंट है वो फिर कैश ऑन डिलीवरी हो जाएगी। तो जिसको भी ये पीसी चाहिए, जो भी पीसी आपको अच्छा लगता है, आप स्क्रीनशॉट मुझे भेज सकते हैं, या इसके अलावा जो आपके माइंड में स्पेक्स हैं जो आपको अच्छी लगती हैं वो भी आप सेंड करें, उसका भी रेट आपको दिया जाएगा अगर हमारे पास वो अवेलेबल हुई तो। तब तक के लिए अपने भाई को दे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।